वेलकम बैक। आज का वीडियो बहुत जबरदस्त, बहुत शानदार होने वाला है। आज का वीडियो उन तमाम लोगों के लिए वरदान साबित होने वाला है जिनको कैल्शियम की बड़ी कमी रहती है, जिनको मैं कहता हूं शरीर शिथिल रहता है, शरीर में कमजोरी लगती है। कैल्शियम की कमी से जिनको ऐसा लगता है कि जोड़ों में कटकट की आवाज आनी शुरू हो गई, घुटनों में कटकट की आवाज आनी शुरू हो गई है, कैल्शियम की कमी से रात को नींद नहीं आती है, जिनको कैल्शियम की कमी, जिनको रात को नींद नहीं आती ना, वो बेवजह गोली मत लिया करें, अपना कैल्शियम लेवल भी जरूर चेक कराएं। आप कैल्शियम चेक कराइए, अगर कैल्शियम लेवल कम है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और जबरदस्त आज आपको दो ऐसे, पहला सुपर फूड बताऊंगा, ऐसा सुपर फूड जो आज तक मैंने किसी भी वीडियो में आज तक जिक्र ही नहीं किया, और दूसरा एक खास फॉर्मूला बताऊंगा जो कैल्शियम भर भर के आपको देगा और कमाल कर देगा, मजा आ जाएगा। ठीक है, बहुत सारे लोग जब अगर मैं किसी को पूछूं कि भैया सुपर फूड की बात कर रहा हूं तो सबसे बेस्ट सुपर फूड कौन सा हो सकता है, अगर कैल्शियम की बात करें तो आप कहेंगे दूध। अगर मैं कहूं कि अगर शरीर के दर्दों को ठीक करना है, विटामिन सी चाहिए, तो कौन सा सुपर फूड रहेगा, आप कहेंगे संतरा, किन्नू, मौसमी, अनानास। लेकिन इनसे भी ऊपर एक और ऐसा खास सुपर फूड है जिसके अंदर ना सिर्फ कैल्शियम, ना सिर्फ विटामिन सी, इसके अलावा मैग्नीज, जिंक, कैल्शियम, फास्फोरस, विटामिन बी1, बी2, बी6 सब मिलेगा। और आप सोचिए कि जिसको जोड़ों में दर्द है, जिनके घुटनों में कटकट की आवाजें आती हैं, जिसका शरीर शिथिल है, जिनको कमजोरी लग रही है, जिनको कब्ज की शिकायत है, उन तमाम चीजों में ये काम करेगा। और इसके अलावा मैं आपको एक खास फॉर्मूला देने जा रहा हूं, एक ऐसा फॉर्मूला दूंगा जिसको आपको रात को सोते समय लेना है, और आप देखेंगे पहले 2 हफ्ते में शरीर के अंदर, हड्डियों के अंदर आपको खुद महसूस होना शुरू हो जाएगा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे शरीर के अंदर जान आ रही है, जो कमजोरी, जो शिथिल था, जो आलसपन आ रहा था, वो खत्म होने जा रहा है। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मैं पहला आपको सुपर फूड बताने जा रहा हूं, उसके बाद मैं आपको यह बताऊंगा कि आपको वो कौन सा फॉर्मूला किस तरीके से लेना है रात को, ताकि कैल्शियम की कमी रहे ही ना, ताकि जितने भी मैंने सिम्टम्स बताए हैं, नींद ना आना या जोड़ों में दर्द या मांसपेशियों में दर्द हो रहा है या पूरे शरीर में दर्द हो रहा है, वो सारे का सारा ठीक होना शुरू हो जाए। तो उस सुपर फूड का नाम है मोरिंगा लीव्स या मोरिंगा सहजन की फली। दोनों काम आते हैं, लीव्स भी काम आते हैं, सहजन की फली भी, ड्रम स्टिक जिसको हम बोलते हैं। ठीक है, आजकल जब से मोरिंगा के फायदे बताने शुरू हुए हैं इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, तो बाजार में बाढ़ आ गई है, हर जगह ये देखने को मिल जाती है और इजीली अवेलेबल भी है, राइट। और अच्छी बात यह है कि जो सहजन की फली है, इसकी सब्जी जो भी इंसान बनाएगा, जो भी खाएगा, जितनी तकलीफें मैंने आपको बताई हैं, इन तमाम तकलीफों में काम करेगा। बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करेगा, हड्डियों को मजबूत बनाएगा, कैल्शियम की कमी को दूर करेगा, आयरन, सुपर फूड पालक को मानते हैं हम सब कि भैया सुपर फूड आयरन में पालक खा लो, पालक से भी ऊपर है, पालक से भी ऊपर है, देखो क्या कमाल की चीज है। ठीक है, तो आप मोरिंगा की सब्जी यानी सहजन की फली की सब्जी को खाना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे अगर आपने 2 से 3 हफ्ते मेरे कहने से सहजन की फली की सब्जी या फिर उसका सूप पीना शुरू कर दिया, आप अपने आप मुझे बताएंगे कि सर कमाल हो गई, कमाल, मेरे शरीर के अंदर अलग सी तरंगें आ रही हैं, जिससे मेरे को लग रहा है कि मेरे जो तमाम लक्षण थे, जो सिम्टम्स आ रहे थे इनिशियल स्टेज पे भी, वो भी गायब हो जाएंगे। पहली चीज। दूसरा, कैल्शियम की कमी की वजह से लोग इसलिए भी जूझते हैं क्योंकि कई बार बहुत सारे लोग फोन भी करते हैं या फिर मैसेज भी कर देते हैं कि होम रेमेडीज हम नहीं कर पाते हैं, रेडीमेड उपाय भी जरूर बता दिया करो। तो उसके लिए भी एक रेडीमेड उपाय बताता हूं जो रिसर्च करके तैयार किया गया है, उसका नाम है हाई कैल्सी। कैप्सूल फॉर्म में होता है ये। हाई कैल्सी कैल्शियम की पूर्ति करता है। जिन लोगों को रात को नींद नहीं आती है कैल्शियम की कमी की वजह से, या घुटनों में कटकट की आवाजें आ रही हैं, या तमाम जो कैल्शियम की कमी की वजह से तकलीफें आती हैं, उसमें हाई कैल्सी बेहतरीन काम करता है, बेहतरीन काम करता है। इसको इस तरीके से फॉर्मुलेट किया गया है। और हम बढ़ते हैं फॉर्मूले की तरफ। आपको इसके अंदर 2 जबरदस्त चीजें चाहिए। पहली चीज चाहिए तिल, सफेद तिल। ठीक है, सिसमे सीड्स, ठीक है, व्हाइट वाले। अब सफेद तिल जो है 2 तरह के आते हैं, एक तो धुले हुए, एक बिना धुले। ठीक है, आपने धुले हुए नहीं लेने हैं। ठीक है, बिल्कुल बिना धुले, आपने बिना धुले हुए सफेद तिल आपने बाजार से लेके आने हैं, एकदम साफ सुथरे, राइट। कितने भी ले आइए आप, 100 ग्राम लेके रख लीजिए अपने पास। और साथ में लानी है धागे वाली मिश्री, राइट। अब आपने पूरे दिन में जो भी खान पान किया, उसके बाद रात को सोते समय एज ए लास्ट आइटम इसको लेना है। कैसे लेना है, मिश्री को पीस लेना आप,
ठीक है। मिश्री को पीस के उसका धागा भी निकाल देना, धागा निकाल के फेंक देना और वो पाउडर फॉर्म में आ जाएगी। 1 चम्मच चाय वाला मिश्री का जो लेना है आपने पाउडर का, और आधा चम्मच चाय वाला आपने लेना है सफेद तिल का। दोनों को मिक्स करना है, मुंह में डालना है, अच्छी तरह चबाना है। अगर आपको ऐसे मीठा चबाने में कभी दांतों को लगता है तो आप पहले तिल चबा लीजिए, उसके बाद आप मिश्री सीधा पाउडर मुंह में डाल के ऊपर से आप गाय का दूध पी लीजिए। मेरे कहने से आप बस सिर्फ 2 हफ्ते करना, सिर्फ 2 हफ्ते, और 2 हफ्ते के बाद मेरे को बताना कि शरीर में कैसी तरंगें आ रही हैं। और साथ में वो सब्जी खाना जो मैंने सुपर फूड आपको बताया, सहजन की फली, गजब का कमाल का काम करेगी। कैल्शियम में क्या बात है, जिनको मैंने जितनी तकलीफें बताई हैं, मेरे को बार बार वो उतना एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है। ये 2 चीजें कर लीजिए। पेट साफ जरूर रखिएगा, ठीक है, और बाहर का खाना थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। बहुत जल्दी फर्क पड़ेगा, बहुत जल्दी आराम आएगा, राइट। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शेयर करना मत भूलिएगा ताकि हर इंसान का, सबका भला हो सके। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए और अपना प्यार देने के लिए। थैंक यू वेरी मच।